टीचर के ज़्यादा बोलते हैं। फिर तो वो आरम ट्राइफोलियम है, फिर कोका है, फिर अर्जेंटम मेट है, सेलेनियम है, ये सारी कास्टिकम हॉर्सनेस में आती है। लेकिन टीचर की जो दवाइयाँ हैं बोलने वाले स्पीकर्स की है, वो ड्रोसरा है, वो आपकी डिफ्थेरियम है, वो अर्जेंटम मेट है, वो सेलेनियम है, वो कोका है, आरम ट्राइफोलियम है बोलने वालों। हॉर्सनेस, गला बैठ जाए। बच्चों में जा रहे हैं हम जी, हम बच्चों में जा रहे हैं, मुझे उधर ना ले जाए ना। क्रोलियम भी है ना, ड्राई कफ है, क्रोलियम रूब्रम, मेंथापिप ड्राई कफ है। अच्छा मेंथापिप, मैं तो तारक बैठे, तारक के क्लिनिक में एक बंदा है, बहुत पुरानी, कोई 25 साल पुरानी बात है, कहना जी डॉक्टर साहब मैं तो एक दवाई दसा। मरीज गए बाबा साहब, मैं कह रहा दस, कहना मेरी बीवी को खांसी सी ना, तो ना ठीक हो, किसी से नहीं ठीक हुई, मैं काशी राम मैंने खरीद लिया, फिर मैंने पढ़ना शुरू कर दिया अलग से। फिर जब मैं मेंथापिप पे गया ना, तो उसमें लिखा था हर किस्म की खुश खांसी की दवाई मेंथापिप है, वो वाकई बहुत काम करती है। कहता मैंने वो 30 में ला के दी अपनी बीवी को, तो ठीक हो गई। मेंथापिप, पुदीना बोलते हैं ना, अक्सर यूज़ होता है ना नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए, कावा पी ले पुदीना डाल के। मेंथापिप अच्छा करती है। ड्राई कफ में स्टिक्टा है, स्पोंजिया है, ड्रोसरा है, ब्रायोनिया है, र्यूमेक्स है, ये सारी ड्राई कफ की दवाएं हैं। एलोमीना है, र्यूमेक्स यहाँ से उठेगी, ब्रायोनिया यहाँ से उठेगी, स्पोंजिया नीचे से उठेगी, चेस्ट से स्पोंजिया उठेगी, यहाँ से र्यूमेक्स उठती है, ये इस गुद्दी से। क्रोलियम भी नीचे से उठती है, फास्फोरस है, आर्सेनिक है, ये सारी ड्राई कफ है। टिप्स पे होने चाहिए ना, लेकिन टाइम लगेगा। बेस समझने की कोशिश करें, बेसिस। अगर आप बेसिस समझ जाते हैं ना, और बेसिस मैंने आपको बड़ी आसान बताई है, काली खांसी है तो ड्रोसरा है, पर्टोसन है, नेजल है, ट्यूबर है, मेडोरिन। फिर बेसिस को सेट करें। ट्यूबरक्लोसिस कफ होती है, ट्यूबर, ड्रोसरा, फास्फोरस, आर्सेनिक आयोडाइड। आगे चलते हैं। और भी दवाइयाँ हैं, एक्लीफा है, नेफ्थालीन है, बहुत सारी दवाइयाँ और हैं, लेकिन फास्फोरस और आर्सेनिक डाइट का जवाब ही कोई नहीं। इतनी बड़ी दवाइयाँ हैं टीबी की, मैं कहता हूँ जवाब ही कोई नहीं। टीबी की वजह से कैंसर हो जाता है, पुरानी टीबी जितनी भी हो, ये दवाइयाँ, ये अर्क निचोड़ के निकाला हुआ है उन्हें, एक्सट्रैक्ट है इसको, फास्फोरस और आर्सेनिक है, बहुत बड़ी दवाई है। और फिर आपके पास पीछे ड्रोसरा हो, फिर आपके पास ट्यूबरक्लोनियम हो, बेसिलिनियम हो, तो फिर आपका हाथ हो साफ होता जाता है। चलें जी आगे चलें। एलर्जिक कफ गिन गया ना पीछे, रेलिया, रेसिमोसा और अमरोशिया, ये सारी एलर्जिक कफ है ना। वो जो है आपकी क्रोलियम है, स्टिक्टा है, स्पोंजिया है, ये सारी एलर्जिक कफ्स हैं। एलर्जी की 25-30 दवाइयाँ हैं, आप इसको पढ़ें बार बार को, क्या विचिया पढ़ें, आप पोथोज पढ़ें, और आप पढ़ें रेलिया पढ़ें, आप अमरोशिया पढ़ें, आप रोंडो पढ़ें, बिथिया पढ़ें, ये दवाइयाँ पढ़ें बार बार, ये पढ़ें और बेस को ना भूलें, बेस को सेट रखें, आगे लगाते जाए, आपके केस क्लियर होंगे।